आज मेरे इस लगड़ बगड़ को क्या हो गया जो कि मेरे हाथ पे काट लिया। दिन की शुरुआत हो जाती है इस जूस के साथ। सबसे पहले मैं ये जूस पीता हूँ, फिर मैं निकल जाता हूँ छत की ओर। इधर हमारे सभी पेट्स भी देखो काफ़ी बढ़िया। फिर मैं आ जाता हूँ रेबिट्स के पास और रेबिट्स को भी ये डाइट डाल लेता हूँ। देखो हमारे इससे भी रेबिट्स कितने बढ़िया लग रहे हैं। फिर मैं अपने इन दो चूज़ों को भी डाइट दे देता हूँ। तो फिर मैं अपने हीरे के चीज़ के पास जैसे आता हूँ, अचानक से इस शेर को क्या हो जाता है और ये मेरे हाथ पे काट देते हैं। तो फिर मैं इनको भी ये डाइट डाल लेता हूँ। फिर मैं ऊपर वाली केज पे आ जाता हूँ और इनको भी ये डाइट चेंज करने लग जाता हूँ। देखो हमारे सभी पेट्स कितने बढ़िया लग रहे हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर।